वेलकम बैक टू अनदर न्यू पीसी बिल्ड वीडियो। तो आज की इस वीडियो में हम 45,000 रुपीज में फुल एक एडिटिंग, स्ट्रीमिंग एंड गेमिंग पीसी बिल्ड करने वाले हैं। तो ये सारा कंपोनेंट है हमारा पीसी बिल्ड का। तो इस पीसी बिल्ड में हमने कौन कौन सा कंपोनेंट बाय किया और कहां से बाय किया ये हम जानेंगे आज इस वीडियो में। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को आखिर तक देखना। और इस तरह के वीडियो मेरे चैनल में ऑलरेडी अवेलेबल है। अगर आप इस तरह की वीडियो देखना पसंद करते तो ये सब्सक्राइब बटन प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस ये है हमारा सारा कंपोनेंट। तो सारा कंपोनेंट हमने ऑफलाइन से बाय किया और अब ये जो सारा कंपोनेंट देख रहे हो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर मुझे मिल जाए तो आप वहां से इसे बाय कर सकते हो। तो इस बिल्ड में हमने जो प्रोसेसर यूज किया है Ryzen 5 3600, तो 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर है। और ये प्रोसेसर आपको गेमिंग, एडिटिंग, स्ट्रीमिंग सब कुछ आराम से करवा देगा, क्योंकि Ryzen का ये 3rd जनरेशन का प्रोसेसर है और ये अनलॉक प्रोसेसर है, आप इसे ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। एंड इस बिल्ड में हमने जो मदरबोर्ड चूज किया है Gigabyte V450 DS3 वाईफाई मदरबोर्ड चूज किया है, ताकि हमें अलग से कोई वाईफाई कार्ड या फिर कुछ ना खरीदना पड़े। तो ये मेरे सबसे अच्छा बजट मदरबोर्ड है, तो आप इसे बाय कर सकते हो। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ग्राफिक्स कार्ड में हमने GTX 1650 GDDR5 कलरफुल का ये ग्राफिक्स कार्ड सेलेक्ट किया है। तो आप इसे ऑफलाइन जरूर बाय कर लेना, ऑनलाइन में ये बहुत महंगा मिलता है, तो इस ग्राफिक्स कार्ड को आप ऑफलाइन बाय कर लेना। और बाकी हमारे पास एक 450 वाट कैंटी स्पोर्ट्स का पावर सप्लाई है। एंड ये हमने 8GB रैम यूज किया है XPG ADATA की तरफ से। 8GB DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज का ये रैम है, तो हमने इस बिल्ड में इसे यूज किया है। और चिपट्रॉनिक्स का एक गेमिंग कैबिनेट, जो आगे में गेमिंग पीसी बिल्ड जब करूंगा तब इसको आप देख पाओगे। एंड ये है एसर का एक 21.5 इंच का फुल्ली गेमिंग मॉनिटर। एंड ये मॉनिटर बहुत ही कम प्राइस में आता है, इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो मेरे चैनल में जल्दी से आने वाला है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। एंड हमने इसमें एक SSD भी चूज किया है, Zebronics का 256GB का ये SSD, तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अगर मिले तो। एंड फिर ये जो माउस एंड कीबोर्ड का कॉम्बो हमने यूज किया है, तो आप कोई भी माउस एंड कीबोर्ड का कॉम्बो ले सकते हो। तो ये था हमारा सारा कंपोनेंट। तो चलिए पीसी बिल्ड को शुरू करते हैं।
तो हे गाइस, ये था 45,000 रुपीज का फुल एक गेमिंग एंड एडिटिंग स्ट्रीमिंग पीसी बिल्ड। तो जिसका ये पीसी है उसका मेन मोटिव है गेमिंग एंड लाइव स्ट्रीमिंग, तो उसी हिसाब से हमने 45,000 रुपीज में फुल पीसी बिल्ड किया है। आपको पीसी बिल्ड कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। और लाइव स्ट्रीम करते हुए आपको दो 8GB का रैम स्टिक की जरूरत है, लेकिन अभी हम बजट के हिसाब से एक स्टिक यूज कर रहे हैं और बाकी एक स्टिक को बाद में अपग्रेड कर लेगा। और बाकी इस वीडियो में हमने बेंचमार्क नहीं दिखाया क्योंकि आपको तो पता है Ryzen 5 3600 एंड GTX 1650 कैसा बेंचमार्क देता है, गेमिंग बेंचमार्क। अगर आपको फिर भी नहीं पता है तो यूट्यूब में जाके आपको देख सकते हो ये सब वीडियो। बाकी अगर पीसी बिल्ड पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना। और आपको पीसी बिल्ड रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, अगर आप पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो इस इंस्टाग्राम आईडी पे हमें DM कर सकते हो। इस तरह के वीडियो देखना पसंद है तो क्या कर रहे हो, इस चैनल को सब्सक्राइब करो। हमें इस महीने के एंड तक 600 सब्सक्राइबर हिट करना है। तो गाइस थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओ और हम हमारा काम करते जाएंगे। तो आज का वीडियो हम यही पेंड करते हैं, फिर मिलते हैं दूसरे किसी वीडियो पे। Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home.